सभी महानुभावों का हमारी योजना सोसाइटी में अपनी सहभागिता निभाने के लिए हार्दिक अभिनंदन है, नमन है और जय माता जी का नमन है। आज हमारी योजना बचत एवं साख स्वावलंबी सहकारी समिति लिमिटेड कार्यालय भार्गव भवन सिरहा कोठी द्वारा महामारी कोरोना जैसे गंभीर समस्याओं को लेकर परिचर्चा बैठक का आयोजन किया गया है, जिसमें निम्नलिखित हमारे प्रतिनिधिगण उपस्थित हुए हैं, जिनका मैं परिचय आपको सबसे पहले बता दूं। हमारे प्रखंड के पूर्व उप प्रमुख रमेश कुमार यादव जी हैं। ये हमारे मत्स्य समिति के प्रखंड मंत्री बलिराम सहनी जी हैं। ये हमारे जिला परिषद क्षेत्र 39 के भावी प्रत्याशी शिवबालक प्रसाद जी हैं। ये हमारे ग्रामीण राजदेव प्रसाद जी हैं। और आप अपना परिचय बताएं। सिकंदर कुमार। कुछ जोर से बोलिए। सिकंदर कुमार जी, आप कहाँ के रहने वाले हुए? मझार के। जी, आप अपना परिचय बताएं। यादवलाल सहनी, ग्राम सिरहा। जी। सुबेश कुमार, ग्राम पोस्ट इटवा। अपना नाम बताइए। आए? नाम जोर से बोलिए। बताओ ना, नाम बताओ। नाम बोलिए जोर से अपना। देवनाथ राउत। देवनाथ राउत। चलिए, आप अपना परिचय बताइए। भगवान साथ सिरहा। ये हमारे शिक्षाविद सचिदानंद प्रसाद जी, हमारे पंचायत के भावी मुखिया प्रत्याशी उपस्थित हैं। जी, आप अपना परिचय बताएं। विजय भूषण प्रसाद, ग्राम पोस्ट सिरहा। जी। अब मैं सभी उपस्थित जनों के बीच से एक जनरल सवाल करना चाहता हूं कि यदि हम लोग मनुष्य जोनी में पैदा लिए हैं तो सर्दी, खांसी, जार, बुखार कब नहीं हुआ है, कब नहीं होगा? क्या इन्हें कोरोना संक्रमित आप मानने को तैयार हैं? पहले इस पर स्टेटमेंट हमारे प्रखंड के उप प्रमुख रमेश यादव जी देने की कृपा करें। मानव शरीर रूपी में सर्दी, बुखार, जाड़ा होना, ये तो आना जाना लगा रहता है और लगा रहेगा। लेकिन कोरोना एक भयंकर महामारी है, इसको भी बहुत करीब से देखना होगा। आज के दौर में कोरोना महामारी काफ़ी भयंकर है और सरकार भी इस चीज़ को मान रही है, डॉक्टर भी इसको मान रहे हैं, स्वास्थ्य विभाग भी इसको मान रहे हैं। तो हम लोग को भी मानना पड़ेगा कि कोरोना महामारी है। लेकिन अगर सर्दी बुखार हो जाता है तो ये कोई ज़रूरी नहीं है कि यह कोरोना ही है, क्योंकि सर्दी बुखार मानव के शरीर में जब शरीर कमज़ोर पड़ता है ये तो होगा ही, और होने से यह नहीं समझना चाहिए कि ये कोरोना है। और अगर सर्दी बुखार होता है तो सबसे पहले कहीं जांच नहीं कराएं, उसका जो ट्रीटमेंट है, जो दवा है, दवा लें। और उसका 3 उपाय है जो काफ़ी सरल है कि आप कैसे जान सकते हैं कि कोरोना है या नहीं। सबसे पहले अपने आप में एक सरल उपाय है कि अपना श्वास मात्र 30 सेकेंड रोकने का प्रयास किया जाए। अगर 30 सेकेंड सांस को रोक लेते हैं तो समझिए कि आप कोरोना से संक्रमित नहीं हैं। अगर आप कोरोना से संक्रमित हैं तो 10 सेकेंड भी आप सांस नहीं रोक पाएंगे। धन्यवाद। इसके साथ साथ मैं कोरोना का और लक्षण बता दूं कि अगर कोई सुगंधित फूल को आप सूंघेंगे तो उसका सुगंध आपको समझ में नहीं आएगा।
अगर सुगंध समझ में नहीं आता है तो आप कोरोना से संक्रमित हैं। आप गुड़ खाते हैं यानी मीठा खाते हैं, आपको मीठ नहीं लगता है, मीठा नहीं लगता है, उसका स्वाद समझ में नहीं आता है, तो आप कोरोना से संक्रमित हैं। यह नहीं कि आपको बुखार सर्दी हो गया तो आप कोरोना से संक्रमित हैं, यह सब गलत है, अफवाह है। और कोरोना से हमको डरना नहीं है, कोरोना से लड़ना है। बहुत सारे लोग जान गंवा बैठते हैं। महामारी कब नहीं आया है, और जब आया है तो उस समय देश में सरकार थी या नहीं? उस समय की सरकार वर्तमान सरकार की तरह अपने देश की जनता को भयभीत करने की कार्य क्यों नहीं किया? देखिए, महामारी तो आया है, हम लोग का एज तो काफ़ी कम है। बहुत पहले सुनते हैं 100 साल पहले भी महामारी आया था, और लगभग 100 साल बाद भी महामारी आया है। लेकिन उस समय का महामारी और इस समय का महामारी में बहुत जमीन आसमान का अंतर है, पुराने बुजुर्गों के अनुसार। क्योंकि यह महामारी जानलेवा ज़्यादा है। सरकार इस पे सख्त कदम उठा रही है, लेकिन जो कदम उठाना चाहिए वह बिल्कुल नहीं उठा पा रही है। वह अपना व्यवस्था कर रही है, जैसे ऑक्सीजन की कमी, यह सब ऑक्सीजन की कमी नहीं है। केंद्र सरकार के पास ऑक्सीजन है, लेकिन वह ऑक्सीजन को समय पर नहीं ला पा रहे हैं, वो हॉस्पिटल में व्यवस्था नहीं कर पा रहे हैं। यह हाई कोर्ट ने जजमेंट सुनाया है कि मेरे देश में ऑक्सीजन की कमी नहीं है। सरकार को इस पे सख्त कदम उठाना पड़ेगा। सरकार को आपके हाई कोर्ट को हस्तक्षेप क्यों करना पड़ा? जी क्या बोले? सरकार जब स्वयं सक्षम है तो हाई कोर्ट न्यायालय ने जी सरकार को निर्देश क्यों दिया कि आप ऑक्सीजन उपलब्ध कराएं, सभी उद्योगों को बंद करें? देखिए, हाई कोर्ट को यह पता है कि ऑक्सीजन की कमी नहीं है, सरकार कुछ बहाना भी बना रही है। और धन्यवाद। बस सर, बस। अब यह बताइए सर, सरकार द्वारा कोरोना के से बचाव की दिशा में सरकार को जनता से संतोषप्रद सहयोग मिल रही है या नहीं? हाँ और ना में आप बताएं। देखिए, सरकार को कोरोना से लड़ने में जनता से भी काफ़ी सहयोग की अपेक्षा है, और जनता से हम स्पेशल अपील करते हैं कि सरकार ही कोरोना पे सख्त टाइट रहे, और हम उस बात को नहीं समझे। सरकार अगर कह रही है कि मास्क लगाना है तो मास्क लगाना पड़ेगा। सरकार कह रही है कि सैनिटाइजर का छिड़काव होना चाहिए तो करना होगा। सोशल डिस्टेंस का दूरी निभाना पड़ेगा तो निभाना पड़ेगा। सरकार बोल रही है और हम नहीं करेंगे। बजाना है, भीड़ नहीं जुटाना है, क्या आप या आपके समाज के लोग मान रहे हैं? देखिए, सरकार अगर बोल रहे हैं कि भीड़ नहीं लगाना है, डीजे नहीं बजाना है, तो इसको हमको मानना चाहिए। लेकिन हमारे समाज में भी कुछ कमी है, जैसे शादी विवाह के लिए 25-50 लोगों की संख्या को अलॉट किया गया है, लेकिन लोग 200, 400, 500 उसमें आ जा रहे हैं। शादी विवाह में कहाँ से लोग आ रहे हैं। आपने प्रमुख जी इसको पढ़े हैं ना, आज की एजेंडा पढ़े हैं आप? 29 तारीख की घटना को आपने पढ़ा है? जी, 29 तारीख को घटना पढ़े हैं। इसमें क्या लिखा हुआ है माननीय प्रमुख जी? जी, 29 तारीख के घटना में आपके अनुसार यह आज दिनांक 30/4 को जो हमारी योजना बचत साख स्वावलंबी सहकारी समिति लिमिटेड 29/4 पर है सर। जी, 29/4 की बात कर रहे हैं। 29/4 के घटना को जो आपने लिखा है, उससे यह पता चलता है कि किसी बच्चे का तबीयत खराब था और कोई लोकल डॉक्टर, घरेलू डॉक्टर आए। जादूलाल जी जरा यहाँ सामने आने की कष्ट करें यहाँ पर, और बोले कि इसको ऑक्सीजन की जरूरत है, इसको तुरंत ले जाइए। लेकिन ठीक फिगर दिखाइए। ये हमारे उस बच्चे के अभिभावक हैं जादूलाल सहनी जी। इनका स्टेटमेंट साहब पूरे देशवासी सुने। जादूलाल जी, कल कै बजे की बात है? लगभग 4 बजे की बात है। अच्छा, क्या हुआ था बताएं देश को। ये तस्वीर देखिए। मेरा बच्चा जब आया, मैंने उसको बुलाया, आया और बैठ गया और लेट गया। और बोलिए। चिल्हाई सहनी जी कमलदेव प्रसाद को बुलाकर ले गए, तो
तो उन्होंने उस बच्चे का नरेश केवल जी, देखा, आइए बहुत बैठिए। दूर से देखा, कुछ किया नहीं। कह रहा है कि परिचर्चा का ऑक्सीजन की कोरोना पर जरूरत है। परिचर्चा है, कोई इसका पार्टी कोई विशेष का नहीं है। टेस्ट करवे नहीं किए, नहीं उसका बीपी चेक किए, नहीं उसके पास कुछ किए, और कह रहे हैं बड़े हॉस्पिटल में ले जाइए, इसको ऑक्सीजन की ज़रूरत है। एंड वक्त पर उसी समय हमारे गांव के डॉक्टर रतन प्रसाद जी आए और उन्होंने आते बच्चे का नाड़ी देखा और बोले कि चलो हॉस्पिटल ले चलो, आधे घंटे में बच्चा ठीक हो जाएगा। मैंने उसके एम्बुलेंस पर अपने बच्चे को लादा और ले गया। ठीक 15 मिनट बाद मेरा बच्चा स्वस्थ हो गया। मैं प्रमुख जी से पूछना चाहता हूँ, क्या ऐसे हमारे मानव जीवन समाप्त हो सकते हैं कि नहीं, ऐसे लापरवाही से? जी एकदम समाप्त हो सकते हैं। अगर जानकारी नहीं है तो ये बोल देना चाहिए कि हमसे नहीं हुआ, किसी और से संपर्क कीजिए। लेकिन यह गलत बात है कि ऑक्सीजन लगाइए। देखिए यह बीमारी है, लेकिन इस बीमारी को एक बहुत बड़ा रूप दे दिया जा रहा है, यह गलत बात है। जी, ये आपके ठीक। कोरोना नाम से हमारे समाज में मृत्यु दर का तो ठिकाना लगाना मुश्किल है, लेकिन यह बताएं कि कोरोना से कम मर रहे हैं या भय से ज्यादा लोग मर रहे हैं? देखिए कोरोना से तो अगर देखा जाए तो कोरोना से मरने वालों की संख्या कम है, भय से अधिकतर लोग मर रहे हैं। ऐसे डॉक्टर जिनकी लोग अगर करेंगे तो क्या होगा? ऐसे डॉक्टर लोगों को नहीं करना चाहिए, उनको बेहतर इलाज के लिए आगे भेजना चाहिए। अगर उनके पास जानकारी की कमी है या समझ में नहीं आता है तो किसी अच्छे डॉक्टर का परामर्श देना चाहिए। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद प्रमुख जी, आपने बहुत अच्छा स्टेटमेंट दिया। आपका जो समय था वो समाप्त हुआ, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपको। बिहार झारखंड हमारे न्यूज चैनल की ओर से। अब हमारे प्रखंड के बलिराम सहनी और चुल्हाई सहनी जी के समक्ष इनका हमारे समाज के लिए बहुत बड़ा योगदान रहा है, और इनके सामने जो घटना घटित है उसका आई विटनेस भी हमारे देश की जनता को देखना चाहिए कि एक जिम्मेवार पर्सन एक जीवन को बचाने के लिए एक डॉक्टर से अनुरोध करके ले जाते हैं, और क्या होता है उनके मुख से स्वयं सुनिए। ये हैं हमारे माननीय मंत्री मत्स्य विभाग के बलिराम सहनी जी। बलिराम सहनी जी, अभी आपने प्रमुख जी का स्टेटमेंट सुना, ये सारी बिंदु को देखकर आप मैंने कि अपनी बयान जो है जितनी शॉर्ट में हो घटना हमारे देश को बताने की कृपा करें। देखिए ये घटना हमारे सामने की है, और देखिए लोकल डॉक्टर होने के नाते कमलदेव प्रसाद जी को हमने देखा और उनको बुला के ले गए। उनको समझ में नहीं आया, इसलिए वो बोले कि आप बाहर ले जाइए और इसको बाहर अपना ट्रीटमेंट कराइए। इसी बीच हम लोग अपना बच्चे को बाहर ले गए, और बाहर ले जाने के बाद उसको दिखाए और वो हमारा लड़का ठीक हो गया। हम इसी बात को करके अपना वाणी विराम करते हैं। अब मैं अपने पंचायत के शिक्षाविद श्री सच्चिदानंद प्रसाद जी, जो भावी हमारे मुखिया प्रत्याशी हैं, उनके बीच में चलना चाहता हूं। आपका सर स्वागत है हमारे योजना सोसाइटी में और बिहार झारखंड न्यूज चैनल में। आपने इस को पढ़ा होगा। हाँ, पढ़े। यह सर कहां तक उचित है, कहां तक अनुचित है, और कोरोना की हर बयान आपने मेरे मुख से या उप प्रमुख जी का आंसर भी सुना। अपनी जितनी मैंने कि जितने छोट लम्हे में अपनी वाणी को कहने की कृपा करें ताकि देश इससे सतर्क हो जाए। देखिए कोरोना पर तो परिचर्चा हो रही है। कोरोना का सबसे सरल उपाय है सामाजिक दूरी बनाए रखें, मास्क का उपयोग करें, और हमारे समझ से मैं भार्गव जी या यहाँ पर रमेश जी हैं, बलराम सहनी जी, मैं उन लोगों से भी पूछना चाहता हूँ कि जो कोरोना जो संक्रमित लोग हैं मेरे हिसाब से लेबर क्लास के लोगों को कम हो रहा है। जितने भी लोग एसी में बैठे हुए हैं, घर में बैठे हुए हैं, सेठ साहूकार है, दुकान चला रहे हैं, कहीं आ न जा रहे हैं, उनको क्यों हो रहा है?
मेरे हिसाब से जो ज़्यादा लेबर क्लास का जो परिश्रम करता है, मैं दावे के साथ कहता हूँ कि उन लोगों के पास में कोरोना नहीं आएगा। तो हम लोग मेहनत करने वाले हैं, लेबर क्लास के लोग भी मेहनत करते हैं। उन सर लोगों के यहाँ पास में सवाल है, मनुष्य को सर्दी खांसी जर बुखार कब नहीं हुआ है, हुआ है, कब इसके- नहीं होगा? इसके लिए क्या उसे संक्रमित आप मानेंगे? नहीं, जब तक जांच नहीं होता है तब उसको नहीं मानेंगे। जी, जब तक उसका जांच नहीं होता है और देह आपका गर्म हो, जार बुखार हो नहीं। और आप सरकारी आप फर्स्ट स्टेज तो ठीक है, वो माने सर्दी खांसी बुखार है, लेकिन जब तक उसको हम जांच नहीं करते हैं तब तक उसको हम कैसे सर ये मानेंगे? महामारी तो और भी समय में आया था ना, उस समय भी सरकार थी। हम उससे जवाब देते हैं। इसके पहले भी कि कोरोना आपको 1 साल से करीब ये माने चर्चा में है। इसके पहले भी हैजा महामारी ही थी, प्लेग महामारी ही थी, चेचक महामारी ही थी। उस समय कोई दवा नहीं था, लोग बेतहाशा मरते जाते थे। वही पोजीशन आज कोरोना की है। जी। इसका भी समाधान होगा आने वाले समय में, ये भी समाप्त होगा आने वाले दिनों नहीं, में। जो अभी भयाक्रांत की जो माहौल बना हुआ है, कोई किसी के देह छूने से इनकार कर रहा है। बाप रोड पर मरा पड़ा है, बेटा उसका लाश छोड़ करके भाग गया है, आप सभी लोग देखे होंगे। ऐसा स्थिति, ऐसा भय उत्पन्न करने का पहले की सरकार भी तो थी, वो भी तो समझदार थी, जिस तरह हमारे वर्तमान की सरकार है। सरकार से थोड़ा सा इसमें ढिलाई कहा जाएगा, उसमें नरमी कहा जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद सर। आपने जो अभी 29 तारीख वाली घटना तो पढ़े हैं सर, हाँ, पढ़े हैं उसको। इस पर क्या कहना चाहेंगे? देखिए, आपने अभिभावक का बयान भी सुना। कमलदेव जी के बारे में हम बता रहे हैं, वो छोटे मोटे प्रैक्टिशनर हैं, उनको अनुभव की कमी है। जिसको जितना, अगर हमको साइकिल चलाने का अनुभव है तो मोटरसाइकिल थोड़ी चला पाएंगे। तो उनको अनुभव नहीं था, उनको इस तरह का बात स्टेटमेंट नहीं करना चाहिए था कि हाँ इसको कोरोना हो गया है। सीधे जल्दी ले जाइए, जल्दी ले जाइए। नहीं, ये स्टेटमेंट उनको नहीं देना चाहिए। उनको अनुभव की कमी थी, उनको जानकारी नहीं थी। चलिए अब हम आते हैं हमारे क्षेत्र के जनप्रतिनिधि और जिला परिषद क्षेत्र 39 के भावी प्रत्याशी शिव बालक प्रसाद कुशवाहा जी, आपका अभिनंदन है हमारी यूनियन सोसाइटी में और बिहार झारखंड न्यूज चैनल में। आज की परिचर्चा बैठक के बारे में आप बढ़िया से अवगत हुए हैं। हमारा आपसे इतना ही सवाल है, जो आपने सुना कि मनुष्य को सर्दी खांसी जार बुखार कब नहीं हुआ है, कब नहीं होगा, क्या इन्हें कोरोना संक्रमित आप मान लेंगे? जी, बिना जांच के बिना टेस्ट के उसको नहीं माना जाएगा। अच्छा, इसलिए कि सर्दी बुखार जुकाम ये तो बार बार सीजन होता है, इस टाइम में आवे करता है, इसलिए उसको नहीं माना जाएगा। टेस्ट होने के बाद उसको माना जाएगा। कहाँ टेस्ट कराएंगे आप? टेस्ट कराने के लिए सरकारी अस्पताल में सरकार तो व्यवस्था कर भी की है। अच्छा, फिर इतने लोग जो अभी आप सुन रहे हैं टीवी न्यूज पर कि कोरोना से इतने लोग मर गए, इस पर क्या कहना चाहिए? देखिए, अब बीमारी हो रहा है तो उसका इलाज हो रहा है, लेकिन अब लोग मर जा रहे हैं तो क्या करे सरकार? अच्छा, सरकार नहीं कुछ करेगी। यह बताएं कि महामारी कब नहीं आया है? महामारी तो आता है, उसका दवा उपचार हो जाता है, चलने लगता क्या है। उस समय सरकार थी कि नहीं? उस समय भी सरकार थी, आज भी सरकार आज है। भी सरकार है। ये आपके जो जितने जनता यहाँ बैठे हुए हैं, जितने आप लोग बयान दिए हैं, आपके बयान का सर्टिफिकेट ये जनता लोग ही देंगे। जी। आप यह बताइए कि उस समय की सरकार भी चाहती तो इतनी भयाक्रांत आवाज दे सकती थी, जो अभी वर्तमान सरकार आपका भारत सरकार दे रही है। देखिए, क्या अमित शाह क्यों नहीं मास्क लगाते हैं? मोदी जी क्यों नहीं मास्क लगाते हैं? सीधे आइए आप अपने लाइन पर। मास्क तो वो भी लोग लगाए करते हैं। कब कहाँ देखे नहीं हैं आप? लगाते हैं? किस मीटिंग में देखे हैं आप? कब देखे हैं मोदी जी को और अमित शाह को मास्क लगाते हुए? मैं आपको आईना दिखाता हूँ। वो लोग अकेला रहते हैं इसलिए नहीं लगाते हैं। और वहाँ नॉट कमेंट सर। बंगाल के चुनाव में किसी या बिहार के चुनाव में कहीं भी आप उनको मास्क लगाते हुए साबित कर दीजिए। मुझे भय नहीं कि मोदी हमसे नाराज जाएंगे और मुझे फांसी पर झुला देंगे। मैं जन्म ही लिया हूँ फांसी पर झूलने के लिए। मेरे आने से पहले मेरी प्रतिमा वहां लगी हुई है। देखिए सर, महामारी तो है,
महामारी है, इससे कोई इनकार नहीं करेगा। बचने के लिए सरकार महामारी से कहाँ तक कम व्यवस्था मृत्यु कर दर सकती है और भय से ज्यादा मृत्यु दर है, भय इसको से मानते हैं कि नहीं? लेकिन मानते हैं इसको, भय से ज्यादा मृत्यु है या कम है? लेकिन जनता को भी इसमें सतर्क रहना होगा, अपना से सुरक्षित रहना होगा। सरकार कहाँ कहाँ अपना व्यवस्था करेगी? आपका सरकार सरकार तो कहती अपना है, पूरा आपकी व्यवस्था कर सरकार चुकी है। कहती है कि गांव में डीजे नहीं बजाना है। अभी आप प्रमुख जी का भी स्टेटमेंट सुने हैं जी जी कि आपके गांव वाले मान रहे हैं डीजे बजाने से। जी, तो नहीं मार रहे हैं तो अपने आप सुरक्षित नहीं रहिएगा तो नहीं रहिएगा तो सुरक्षित। एक आप लोग नहीं सुरक्षित रहिएगा, आपके साथ साथ मेरे गांव समाज के सभी लोग तो असुरक्षित हो इस जाएंगे। चीज पर पूरे समाज को एकत्र होकर के समझाना होगा कि आप समाज से क्या कहना चाहते हम हैं? समाज से प्रार्थना कर रहे हैं कि आप लोग अपना पूरे जनता से कह रहे हैं कि अपना सुरक्षा रखे और घर पर रहे, उसके बाद ज्यादा भीड़ भाड़ जगह पर नहीं जाए। बहुत बहुत धन्यवाद शिवालक जी। आप यह बताइए, जो अभी आप इसको पढ़ा है 29/4 की घटना को, जी जी, क्या ऐसे डॉक्टर के द्वारा इंसान की जिंदगी मिल सकती है? इस तरह तो नहीं मिल सकती है, लेकिन उनको जानकारी नहीं हुआ, जानकारी के आप अभाव में। उनके बारे में यहाँ अगर नहीं अवगत हैं तो सभी लोगों से पूछिए। इस इलाके में जितने प्रैक्टिशनर हैं जी जी, उनके सबसे पुराने वो प्रैक्टिशनर हैं। देखिए प्रैक्टिशनर हैं लेकिन उनको जानकारी नहीं हुआ होगा, उनको बुझाया होगा आप कि देह कोरोना है। छूने से घृणा कर रहे हैं, आप डॉक्टर हैं। देखिए हर डॉक्टर की बात है, बड़े बड़े डॉक्टर चलिए, लोग भी बहुत इस बहुत तरह कर धन्यवाद। रहे हैं। अब आप आ गए लाइन पर। चलिए, अब आप लोगों का सर्टिफिकेट हम जनता से लेते हैं। क्या नाम हुआ जी? जरा सा बताएं, इन लोगों ने जो बयान दिया है आपके प्रतिनिधिगण, आपका क्या माने कि रिजल्ट है? अरे रिजल्ट है, ये लोग जो बयान दिया है वो सही है, इसलिए कि सरकार इसके ऊपर ध्यान दे रही है, हाँ, लेकिन देते हुए भी इससे अनजान है। क्योंकि ये जो महामारी जो है कि पहले माने पीढ़ियों से है, आज का ये महामारी नहीं है। सर्दी और बुखार और खांसी ये पीढ़ियों से आ रही है। उस समय छोटा मोटा मैंने दवा से ठीक हो जाता था, लेकिन आज जो है कि इसके ऊपर एक ठो भय भय मतलब समा गया है कि सर्दी खांसी बुखार हो गया तो बुखार माने कोरोना हो गया है ना। तो इसके लिए जांच करवाना जरूरी है। अगर किसी को बुखार हो जा रहा है तो वो माने कि भय से भी तो उसकी मृत्यु अधिक हो रहा है। अधिक भय से हो रहा है, कोरोना बीमारी से कम हो रहा है, अधिक भय से हो रहा है। सुन लीजिए, आप सभी देशवासियों सुनिए, ये भय से अधिक मृत्यु की बात रिजल्ट दिए हैं। जी, आप अपना नाम बताइए। नाम सिकंदर कुमार। जी, आपने सुना अपने प्रतिनिधि की बात जी, क्या आप कहना चाहते हैं इस मामले में? इसलिए हम कहेंगे सतर्क रहिए, दूरी बना के रहिए। डीजे जब डीजे बजे और उस पर लड़कियां नाचे और आप ठुमका लगाते रहें, वो तो अब समाज के दिक्कत है, समाज को सोचना चाहिए, नहीं बजाने देना चाहिए। चलिए आइए। मुंशी जी, आपने सुना सभी लोगों की बात, क्या रिजल्ट देना चाहते हैं आप? वो लोग जो भी बोले हैं सही बोले हैं, सरकार ध्यान दे रही है, लेकिन सब जनता को सतर्क, अपने आप को सुरक्षित रखना चाहिए और सुरक्षित रहें। चलिए, थोड़ा भगवान शाह जी से भी रिजल्ट ले लेते हैं। भगवान शाह जी बताएं, आपने सुना सभी लोगों की बात? सुना। जी, जोर से बोलिए, क्या इस पर कहना चाहते हैं आप? कहना तो चाहते हैं कि यहाँ तो सब सर्दी खोखी तो चल ही रहा है सब लोग का, लेकिन कोरोना के डर वालों का हाँ, सब लोग कोरोने कोनो छुए के न चाहता, लेकिन डॉक्टर तो हमारा ये जंग चाहिए ग्राम पंचायत पर। अच्छा, हाँ, डॉक्टर कम से कम सर्दियों खांसी बुखार की दवाई देना तो रहेगा चाहिए। हाँ, हम हमारा इतना ही बात है। जी जी, यहाँ रहना चाहिए। चलिए, आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद है। आप लोगों ने जो परिचर्चा पर जो आपने विषय पर ध्यान दिया और जनता को आपने बताने का जो अपनी अपनी कीमती समय दिया, इसके लिए हम अपनी हमारी यूनियन सोसाइटी की ओर से और जी बिहार झारखंड न्यूज चैनल की ओर से आप सबों को मैं बताना चाहता हूं कि अभी उप प्रमुख जी ने भी या सभी लोगों ने आपके बीच स्पष्ट किया कि कोरोना है, महामारी है, इसे इनकार नहीं किया जा सकता। सतर्कता बरतने की जरूरत है।
सरकार के कोरोना गाइडलाइंस को पालन करने की जरूरत है, उसका मखौल उड़ाने की नहीं। लोगों का बयान का सीधा तात्पर्य यही जाता है। और जहां तक इंसानियत डॉक्टरों के बारे में लोगों का राय है, तो ऐसा डॉक्टरों से मेरा अनुरोध है कि यदि आपको नहीं इलाज करना है तो आप अपनी डिस्पेंसरी बंद कर दीजिए, लेकिन अपने डिस्पेंसरी में या आप कहीं गवाही डॉक्टर हैं तो आपको अगर भगवान समझकर बुला कर ले जाता है तो आप इंसानियत निभाते हुए पहले उसको चेक करें, दवा दें, घिरना नहीं करें, नहीं तो आपके वजह से उसका जीवन जा सकता है। जय हिंद, जय माता जी।